जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी आराम करती हैं कि यह आपके वायुमार्ग को संकुचित कर देती हैं। जैसे ही आप अंदर से बाहर सांस लेते हैं, हवा आपके संकुचन गले को नीचे ले जाने के लिए संघर्ष करती है, जबकि आपका शरीर हवा को नीचे ढकेलता है। यह आपके गले में आराम से ऊतक को कंपन करता है। यह परिचित खर्राटों की ध्वनि बनता है, और जबकि यह हानि रहित हो सकता है, तीव्र खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत हो सकते हैं।